सब्सक्राइब कीजिए कंप्यूटर जीके को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके नोटिफिकेशन सबसे पहले। हेलो, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल कंप्यूटर जीके के अंदर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एबीसीएलडीसी का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें फिजिकल हैंडीकैप की कट ऑफ कितनी जाएगी। काफ़ी बार पूछ रहे थे क्वेश्चन की फिजिकल हैंडीकैप की कट ऑफ कितनी जाएगी, एंड हम इसमें ये भी देखेंगे कि उनकी टाइपिंग टेस्ट होगा या नहीं होगा। फिजिकल हैंडीकैप जो है उनका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, और लेकिन उनके उसके लिए उनको कुछ मेडिकल प्रूफ देना होगा कि हम फिजिकल हैंडीकैप है। एंड इसकी कट ऑफ की बात करें तो फिजिकल हैंडीकैप की कट ऑफ होने वाली एलडीसी में ये आपकी 52 से 55 होने वाली है। ये कट ऑफ फिजिकल हैंडीकैप की बात करें तो यही इसकी इतनी ही कट ऑफ जाएगी, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। एंड इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने की संभावना है। फिजिकल हैंडीकैप में मैक्सिमम 55 होगी एंड मिनिमम होगी आपकी 52। ये आपकी कट ऑफ जो है 52 से 55 जाने वाली है। सो आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, एंड जो भी कैंडिडेट्स हैं जिनको आप जानते हैं उनके साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उनको इन्फॉर्मेशन मिल सके। एंड वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी प्रोवाइड करा दी जाएगी। तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय बाय।